लेकिन इसके बावजूद सबसे ज़्यादा तूफ़ान आपको पता है कि हमारी ज़मीन पर ही चलते हैं। और ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि ये तूफ़ान सीधे इंसानों की ज़िंदगी पर असर डालते हैं, इंसान की जान लेते हैं, नुकसान करते हैं और हमारी दुनिया को भी तबाह करते हैं। लेकिन अब सवाल ये है, क्या ये सिर्फ शुरुआत है? क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग और इंसान की खुद गर्जी, क्या ये अगली जनरेशन के लिए और भी ज़्यादा ख़तरनाक स्टॉर्म्स का दरवाज़ा खोल सकती है? आप क्या सोचते हैं? कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।